हेलो जी हेलो, लियो की दुकान में स्वागत है। भाई लड़की आई है, क्या चाहिए बताइए। वाला पर्स चाहिए, मिल जाएगा? अरे पर्स छोड़ो, आपके नाम तो पूरी दुकान कर दो। अबे तेरा दिमाग तो ठीक है, सुंदर लड़कियों से पैसे नहीं लेते, पाप लगेगा पाप। और बताओ मैडम, और बताइए भैया। क्या बोला आपने? भैया बोल दिया। बहन जी से 500 रुपए अभी क्या अभी ले ले। भैया बोलती है, अबे सेठ जी के पैसे हैं इधर से, गले में डाल दिए। अब कहते हैं डॉगी भी रखे हुए हैं छोटे छोटे। व्हाइट डॉग हटा ले, मुझे सिर्फ ब्लैक डॉग पसंद है। सुधर जा भाई। आंटी आई आंटी आई। लियो की दुकान में स्वागत है। ये भाई साहब आइए, आपको क्या चाहिए? बीवी, गर्लफ्रेंड या हो एक्स, सबके लिए गिफ्ट मिलता है यहाँ पे। दे दो भाई फिर तो। सही चल रहा है मामला। लड़कियों के लिए स्पेशल डिस्काउंट लगा दूंगा, आ जाओ। भाई और कस्टमर आ गए। ऐसे ही चलता रहा तो आज ही मर्सिडीज ले आऊंगा। पैसा पैसा पैसा।